हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हमारी जो जूम ऐप है, जूम ऐप जो आजकल मोस्टली लॉकडाउन में यूज़ हो रही है बच्चों की स्टडी के लिए। तो हमें कुछ साउंड से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। कहीं हो क्या रहा है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी टीचर की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही और टीचर्स को स्टूडेंट की नहीं सुनाई दे रही। तो हम आज इस इशू के ऊपर कुछ सीखते हैं फ्रेंड्स। तो अगर हमारे पास हमें अपनी टीचर की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही तो हमने सिंपली अपनी जूम ऐप में एक सेटिंग करनी है फ्रेंड्स। तो चलो आज हम उस सेटिंग के बारे में देखते हैं। हमने क्या करना है, सबसे पहले अपनी जूम ऐप खोलनी है। जूम ऐप खोलने के बाद फ्रेंड्स हमने जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा है मीटिंग में जाना है। मीटिंग पे जाने के बाद फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहला ऑप्शन है ऑटो कनेक्ट टू ऑडियो। इस ऑप्शन पे जाने के बाद हमें करना है यूज़ इंटरनेट। ठीक है फ्रेंड्स। अब होगा क्या कि जैसे ही हम मीटिंग ज्वाइन करेंगे तो आपकी ऑडियो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगी। आपको ज्वाइन बाय ऑडियो ऑप्शन पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स, जो कि हमें बार बार करना पड़ता है जब भी हम मीटिंग ज्वाइन करते हैं। तो ये हमने एक सिंपल सी सेटिंग करनी है अपने जूम ऐप के अंदर, तो जिससे क्या होगा कि जैसे ही हम मीटिंग ज्वाइन करेंगे हमारी साउंड ऑटोमेटिकली तभी कनेक्ट हो जाएगी। और इसके बाद फ्रेंड्स एक और ऑप्शन है ऑलवेज म्यूट माई माइक्रोफोन। ये ऑप्शन भी हम इनेबल कर सकते हैं फ्रेंड्स। क्या होता है कि जब हम मीटिंग में हम अपने टीचर से बात कर रहे होते हैं तो क्या होता है कि घर में बहुत सारा शोर, बच्चों का शोर, ऐसे शोर आता रहता है। तो अननेसेसरी साउंड से हमें क्या बचने के लिए हमें क्या करना है, अपना जो माइक्रोफोन है उसको म्यूट कर लेना है। और जब हमारे टीचर्स बोल लें कि आपने अब अपने साउंड को अनम्यूट करना है, तब हम इसको अनम्यूट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये थी आज की जो सिंपली सेटिंग हमें अपने जूम ऐप के अंदर करनी है, और जो हमारे ऑडियो से रिलेटेड जो भी सारी प्रॉब्लम्स हैं फ्रेंड्स वो सॉल्व हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फ्रेंड्स।